यूट्यूब फैमिली में आपका स्वागत है। बड़े भाई छोटे भाई सारे भाई बहन को नमस्ते। अभी हम जा रहे हैं नवांशहर। अभी हम दिखा रहे हैं आप सभी को अलाचौर से जो खेत ज़मीन है। इधर आलू, गेहूँ और मक्की, गन्ना बहुत ज़्यादा होते हैं। अभी हम दिखाएंगे आप सभी को किरण टायर सर्विस का दुकान। गेहूं में पानी लगा रखे, देखिए। गन्ना खेती। अभी हम गुलाम पहुंचेंगे चौरास्ते पे। गाड़ी में रिम लोडिंग है, देखिए 5 रिम, और इनके ऊपर टायर फिटिंग होगा। चौड़ा टायर, ट्रैक्टर का फ्रंट टायर जो 16 टायर फिटिंग होते हैं, इसी रिम के ऊपर टायर फिटिंग होते हैं। तो मेरे भाई 16 टायर देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करके रखें। सिद्धू मंडल 4092। तो मेरे भाई अभी हम जा रहे हैं नवांशहर, आप सभी को दिखाते रहेंगे। इधर देखिए खेती बहुत ज़्यादा है। ये अपना सुनील भाई बैठे हुए जा रहे हैं अपना दोनों ड्यूटी पर। अभी हम पहुंच गए हैं चौरास्ते पे। सीमेंट का गाड़ी लोडिंग था। अभी पहुंच गए हैं चौरास्ते पे। इधर जाएंगे मेहंदीपुर। वीडियो तो नहीं बंद करवे, कहिए वीडियो सब दिन चालू रहते हैं। आगू पिंड आ जाते हैं मेहंदीपुर। अभी हम दिखाएंगे आप सभी को एजेंसी, महिंद्रा एजेंसी, कुबोटा एजेंसी, और जो हाईवे के ब्रिज है वो भी दिखाएंगे। हर रोज़ व्लॉग देखने के लिए चैनल को फॉलो करके रखें और बेल घंटी ज़रूर बजा कर रखिए। जल्दी हमारा वीडियो आप सभी के पास पहुँच सके। रोज़ बनबे लागबे तो नहीं कुछ हो, और वीडियो हर रोज़ बनाइए। आप सभी भी हर रोज़। पहुंच गए हैं मेहंदीपुर अड्डा। देखिए ट्रैक्टर एजेंसी यहाँ पर महिंद्रा ट्रैक्टर। अभी बंद है, 10 बजे के बाद खुलेगा। इधर मैसी आ जाते हैं। आप सभी को पुराना ये चाहिए ट्रैक्टर, सॉरी, तो यहाँ आके लीजिए कुबोटा एजेंसी में। ये आ गया है ब्रिज। सीधा इधर चंडीगढ़, मोहाली, अमृतसर हाईवे के ऊपर से जाते हैं। आप नहीं लाख चली जाए। हाँ, CNG गैस चाहिए तो यहीं मिलेगा, गढ़शंकर रोड नवांशहर में। अपोलो पहुंच गए हैं दुकान पे। देखिए टायर कितने पड़े हुए हैं। और चैनल सब्सक्राइब करके रखें। धन्यवाद, नमस्कार।